अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं जी आप सब लोग। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से हों। अल्लाह ताला हम सब के रिस्क में बरकत फरमाए, हमारी तमाम मुश्किलात को दूर फरमाए, आमीन सुम आमीन। तो कल जो मैंने सालन बनाया था तो यहाँ से मैंने इसका जो अपना व्लॉग है वो स्टार्ट किया है। कल रात से ही स्टार्ट किया है, मतलब डिनर टाइम से। और यहाँ पर मैंने आपको दिखाई है कि आजकल जो है मैं हेल्दी डाइट कर रही हूँ, तो मैंने रोटी जो है वो बहुत कम, अपने लिए बहुत छोटी रोटी बनाई है। मतलब आपने देखा कि जस्ट एक छोटी सी प्लेट की जितनी जो रोटी है वो बनाई है। और रोटी खा के जब मैं फ्री हुई तो मुझे कुछ और काम आज करने हैं। और जी वो काम क्या है कि मैंने आपको लास्ट व्लॉग में दिखाया था कि मैंने जो ज़ीरा है उसको ड्राई रोस्ट करके रखा है। तो अभी मुझे इसका पाउडर बनाना है। और मैं ये सारे काम जो है कोशिश करती हूँ कि एक ही बार कर लूँ, क्योंकि फिर बार बार बच्चों के साथ जो है वो किचन में इतना टाइम मैं नहीं अलग से स्पेंड कर सकती। तो अभी तो हस्बैंड थे पास ही, तो फिर मैंने कहा कि चलो जी मैं ये वाले सारे काम जो है ये मैं कर लेती हूँ। तो यहाँ पर जो है मैं जो ज़ीरा पाउडर है वो बना रही हूँ। और उसके बाद जो है फिर मैंने इसमें बनाना है धनिया पाउडर। दोनों पाउडर जो हैं वो बन चुके हैं और ये मैंने उनके बॉक्सेस में डाल रखा है। आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो कमेंट कर रहे थे और ये पूछ रहे थे कि मैंने ये फूड फैक्ट्री कहाँ से ली है और मैं इसका भी रिव्यू दूँ। तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी इसका रिव्यू आने वाला है। और ये फूड फैक्ट्री जो है ये सऊदीया से ली हुई है। मेरी अम्मी और अब्बू जब हज करने गए थे तब की है, 1996 की ये फूड फैक्ट्री है। और तब से ये ला के रखी हुई है और अब मैंने इसको यूज़ करना स्टार्ट किया है। तो ये बहुत ज़बरदस्त है और इसके बहुत सारे फंक्शंस हैं, ऑलमोस्ट 15 इसके फंक्शंस डिफरेंट हैं, तो वो आपके साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पर अभी मैं धनिया और पुदीना जो है इनके जो लीव्स हैं उनको अलग कर रही हूँ ताकि मैं इनको फिर वॉश करूँ और फिर इनकी जो ग्रीन चटनी बनती है वो बना के रख लूँ और फिर मैं उसको फ्रीज़ कर दूँगी। और फिर जब भी ज़रूरत होगी तो मैं बस उसको एक क्यूब निकालूंगी और उसके बाद दही में मिक्स किया और जो चटनी है वो रेडी होगी। यहाँ पर आपको एक टिप ये देना चाहूँगी कि मैंने ये जो चॉपर है ये निकाल लिया था चटनी बनाने के लिए, लेकिन इसमें उस तरह का चॉप नहीं हुआ था, मतलब उस तरह का पेस्ट नहीं बना था जिस तरह का मुझे रिक्वायर्ड था। तो यहाँ पर वीडियो में तो मैंने यही दिखाया है कि मैंने चॉपर यूज़ किया है और मैंने इसको वाकई यूज़ भी किया था। लेकिन इसके बाद मैंने ये सारा मटेरियल जो है ये ब्लेंडर में शिफ्ट कर दिया था, जग में जिसमें हम मिल्क शेक बनाते हैं उसमें शिफ्ट कर दिया था और उसमें वो ज़बरदस्त बना था। तो चॉपर जो है वो जस्ट कीमा वगैरह कबाब वगैरह इन चीज़ों के बनाने के लिए ठीक है, लेकिन चटनी के लिए बिल्कुल भी मैं रिकमेंड नहीं करूँगी, क्योंकि मे भी हो सकता है कि इस चॉपर का साइज़ बड़ा हो और जो मटेरियल अंदर ग्राइंड हो रहा है वो कम हो, तो काफ़ी सारी इसकी जो है पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। बहरहाल मैं तो यही कहूँगी कि ब्लेंडर जो है, जग जो है, हम उसको यूज़ करें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। और जी यहाँ पर मैं अब ले रही हूँ अपनी ग्रीन टी और यहाँ पर टाइम जो है वो भी अभी आपको दिखाती हूँ। मेरा वर्कआउट मैंने कर लिया है और जी यहाँ पर मैं ग्रीन टी पी रही हूँ, इलायची का टेस्ट है। और आप देख सकते हैं कि 12 बज रहे हैं और बच्चों का अभी तक कोई इरादा नहीं है सोने का। तो मैंने सोचा कि अपनी जो चीज़ें हैं कंप्लीट कर लूँ। और यहाँ पर आपको टाइम नज़र आ रहा है 11:30 का। ये न्यू मॉर्निंग है, आज का व्लॉग है। और एज़ यूजुअल आजकल वैसे ही आपको पता है कि सबकी जो मॉर्निंग है वो सबकी लेट ही स्टार्ट हो रही है, नाश्ता हर कोई लेट ही कर रहा है। कोशिश भी कर रहे हैं कि जल्दी नाश्ता कर लें, जल्दी उठ जाएं, लेकिन नहीं हो सक रहा। तो यहाँ पर मोहम्मद तलहा को मैंने उसका नाश्ता दे दिया है और यहाँ पर हमारा नाश्ता भी रखा हुआ है, अभी हमने वो करना है।
तो नाश्ता किया, घर के डिफरेंट काम किए और उसके बाद जो है मैंने एक तलहा के लिए ये क्रेयॉन कलर और चार्ट पड़ा हुआ था, ये इसको निकाल के दिया ताकि ये इसको यूज़ करे, इस पे लिखना सीखे। अभी से लिखना सीखेगा तो इंशाल्लाह फिर आगे जो है जल्दी फ़्लो में आ जाएगा। और ये वो सबसे पहला निशान है जो मेरे घर में बच्चों ने पहला निशान जो है वो लगाया है दीवार पे, और ये मोहम्मद तलहा ने लगाया है। मोहम्मद साद जो है माशाल्लाह बहुत क्यूट लग रहे हैं। कल इनकी कटिंग हुई थी ना, आप लोगों को बताया था मैंने कि हमने बार्बर को घर ही बुलवा लिया था तो इनकी कटिंग करवा ली थी। अच्छा जी, खैर अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ मग केक, और माइक्रोवेव में बनाना है, जिसके लिए आप कोई भी मग ले सकते हैं, और उसकी फुल रेसिपी जो है वो मैंने यहाँ पर आपके लिए लिख दी है। आप इस फुल रेसिपी को डबल भी कर सकते हैं, तो ज़ाहिर है आपको हर चीज़ जितनी लिखी है फिर वो डबल करनी पड़ेगी। तो बहुत ज़्यादा मेरा दिल कर रहा था केक खाने का, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं कोई बड़े लेवल का केक बनाऊँ, मतलब या तो विदाउट अवन बनाऊँ या फिर कुकिंग रेंज में बनाऊँ, तो इतना दिल नहीं कर रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना कोई मग केक जो है उसको ट्राई किया जाए। अब मैं यहाँ पर मग केक जो है वो ट्राई कर रही हूँ। सारे इंग्रेडिएंट्स उतने ही हैं जितने मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। और अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पर आपको एक टिप भी दूँ कि आपको ना इसमें जो टेबल स्पून से या किसी भी स्पून से इसको मिक्स नहीं करिएगा, क्योंकि उससे सही तरह से मिक्स नहीं होगा। आप इसको जो किसी फोक से मिक्स कीजिएगा। तो मैंने बाद में जो है इसको चेंज कर लिया था, फोक्स मैंने उठा लिया था और फोर्क के साथ मैंने इसको मिक्स किया है। तो यहाँ पर इसको अच्छा सा मिक्स करना है और बस उसके बाद हमें इसे माइक्रोवेव में रख देना है। माइक्रोवेव के लिए मैंने जो टाइम सेट किया है जी, वो 1 मिनट का टाइम सेट किया है। पूरे 1 मिनट के बाद मुझे ये केक जो है वो तैयार मिला था, और मैं आपके साथ भी इसको शेयर करूँगी। तो यहाँ पर टाइम जो है वो कंप्लीट हो गया है। तो केक अब हम देखते हैं कि केक की क्या सिचुएशन है, वो कैसा है। उसके लिए मैंने एक टूथपिक जो है, सॉरी टूथपिक तो नहीं है, ये स्क्यूअर है, तो ये मैंने रखा हुआ है इसको चेक करने के लिए। तो ये बिल्कुल नीट एंड क्लीन आ गया, इसका मतलब है कि केक रेडी है। तो यहाँ पर बस इसको मैं आपको दिखाती हूँ जी कि इसका किस तरह से बना हुआ है। मैं तो ये कहूँगी कि अगर कोई मेहमान अचानक से आ जाएं और गैस ना हो या इतना ज़्यादा मतलब हमारा दिल नहीं कर रहा हो कि हम बड़े लेवल पर केक बनाएं, तो डिफरेंट आप जितने आपकी माइक्रोवेव की कैपेसिटी हो आप उस लिहाज से मग्स के अंदर ये मटेरियल डालें और केक जो है वो आपका 1 मिनट में रेडी हो जाएगा। और बहुत ज़बरदस्त ये बना हुआ है, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। तो मेरी जो केक वाली क्रेविंग थी वो भी पूरी हो गई और मुझे बहुत मेहनत भी नहीं करनी पड़ी। यहाँ पर मैं अम्मी के लिए केक बना रही हूँ, सेम रेसिपी है, लेकिन मैं इसको कटोरी में बना रही हूँ क्योंकि मग मैंने पहले काफ़ी बड़ा उठा लिया था और अब मैं यहाँ पर इसको कटोरी में बना रही हूँ। तो आपके साथ वो भी शेयर करती हूँ और मैं रिकमेंड करूँगी कि आप इसको कटोरी में बनाएं या किसी खुले मग में बनाएं। तो इसका जो मतलब आपको पता है कि केक ने जो है वो फूलना होता है, तो वो ज़्यादा अच्छी तरह से इसका टेक्सचर बनेगा। और जी यहाँ पर देखें कि जो केक है वो कितना माशाल्लाह सॉफ्ट बना है और कितना अच्छा केक बना है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जिसने इसको ट्राई किया हुआ है वो मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में मुझे लाजमी बताइएगा। तो आज कुछ इतना ख़ास करने को मेरा दिल नहीं था। मैंने अपने लिए जो है मैक्रोनी मैं बना रही हूँ यहाँ पर, और ये मेरे लंच और डिनर दोनों टाइम की मैक्रोनीज़ हैं। हाफ़ कप मैक्रोनीज़ जो हैं उनको मैंने बॉईल किया है और यहाँ पर अब मैं चिकन को थोड़ा सा फ्राई कर रही हूँ कोकोनट ऑयल के अंदर। और मुझे याद आया कि मेरे पास तो कोकोनट ऑयल पड़ा हुआ था, तो मैंने उसी में अब जो है अपने लिए कुकिंग स्टार्ट कर दी है। और एक्सरसाइज जो है वो आपको पता है कि अब मस्ट हो गई है मेरे लिए। तो अब वॉइस ओवर करने के बाद मैं अब उठूँगी और फिर अपनी एक्सरसाइज करूँगी। मेरी बहुत सारी सिस्टर्स के कमेंट्स आ रहे थे कि उनको मैं एक्सरसाइजेज़ बताऊं, तो एक्सरसाइज बताने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हर किसी की बॉडी टाइप जो है वो डिफरेंट होती है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगी कि आप लोग जो हैं डिफरेंट वीडियोस से देखकर आप खुद भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको कौन सी एक्सरसाइज सूट करेगी, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जो मुझे सूट करी है वो आपको भी सूट करे। लेकिन एक ऐसी चीज़ मैं आपको बता सकती हूँ जो हर किसी को सूट करती है, और वो है वॉक करना। आप सुबह शाम आधा घंटा लाजमी वॉक करें तो आपको उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैं अब हेल्दी ईटिंग भी कर रही हूँ और पोर्शन कंट्रोल ईटिंग भी कर रही हूँ। तो मैंने कितने मैक्रोनीज़ बनाए थे और उसमें से अब मैंने कितने लिए हैं,
तो बस अब मैं इनको एंजॉय करूँगी और आज का व्लॉग यहीं तक था। उम्मीद है पसंद आया होगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।